दादी को रेगिस्तान में एक छोटा सा कछुआ मिलता है। दादी कछुए को अपने साथ घर ले आती हैं और गांव के तालाब में छोड़ देती हैं। कछुआ धीरे धीरे बड़ा हो जाता है और तालाब की सारे मछलियों को खा जाती है। ये देखकर गांव वाले नाराज हो जाते हैं और कछुए को तालाब से निकाल देते हैं। कछुआ गांव के पास एक नदी में जाकर रहने लगते हैं। एक दिन गांव में बाढ़ आ जाती है। गांव वाले बाढ़ में डूबने लगते हैं। यह देखकर कछुआ तेजी से लोगों के पास आता है और उन्हें अपनी पीठ पर बिठाकर ऊंची सुरक्षित जगह पर पहुंचा देती है। सारे गांव वाले बच जाते हैं। गांव वाले यह देखकर भावुक हो जाते हैं और रोने लगते हैं, क्योंकि आप लोगों ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।